सो हे गाइस, तो कैसे हैं आप। आई होप आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। तो गाइस आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि गाइस आपको जो है इंस्टाग्राम पे कोई भी अगर मैसेज करता है तो उसका जो नोटिफिकेशन है आपके मोबाइल में ऊपर में शो नहीं हो रहा है। साथ ही वो कह रहा है कि उसका जो नोटिफिकेशन का साउंड बजता है यानी कि नोटिफिकेशन का जो टोन बजता है वो भी नहीं बज रहा है। तो आज के इस वीडियो पे इसी प्रॉब्लम को हम लोग जो है सॉल्व करने वाले हैं। सो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखते रहिए, वीडियो काफी हेल्पफुल होने वाला है आप लोग के लिए। तो आप लोग अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को आप लोग जरूर से लाइक कर दीजिएगा, और हमारे चैनल पर आप लोग जो है नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि गाइस मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को मिल सके। और हाँ गाइस, आप लोग अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का यूजर नेम आपको यहाँ स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा, या फिर इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप लोग जरूर से मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस आपको इंस्टाग्राम पे कोई भी मैसेज करता है तो गाइस उसका जो नोटिफिकेशन होता है ऊपर में शो नहीं होता है, साथ ही उसका जो नोटिफिकेशन का साउंड बजता है वो भी नहीं बजता है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का जो सेटिंग है इसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, आपको नीचे के साइड में स्क्रॉल करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ऐप्स, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके फोन में ऐप्स लिखा हुआ नहीं आ रहा है तो आपके फोन में जो है एप्लीकेशन लिखा हुआ होगा उस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे जो है ढूंढना है इंस्टाग्राम को। अगर यहाँ से इंस्टाग्राम नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, आप देख सकते हैं आप लिखा है सी ऑल, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऊपर के साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च का ऑप्शन बना हुआ है, सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है इंस्टाग्राम। तो चलिए आपसे मैं इंस्टाग्राम को सर्च कर लेता हूँ। सर्च करने के बाद आपको जो है यहाँ से इंस्टाग्राम पे क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे ही करिएगा कुछ इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा। तो आपको क्या करना है कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है नोटिफिकेशन, सिंपली आपको यहाँ पे जो है क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आपका इस तरीके से यहाँ पे ऑफ रहेगा, इसको जो है यहाँ से इसको ऑन कर देना है कुछ इस प्रकार से। जैसे ही आप ऑन कर दीजिएगा तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं नीचे की साइड में काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, देख सकते हैं आप लोग नीचे की साइड में इधर। तो सारे ऑप्शन को आपको यहाँ पे जो है ऑन कर देना है। अगर कोई भी ऑफ है तो उसको जो है आपको यहाँ पे ऑन कर देना है। आप देख सकते हैं मेरा सारा ऑप्शन यहाँ पे जो है ऑन है, तो आपको सारे ऑप्शन को यहाँ से ऑन कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक चले जाना है। बैक आने के बाद गाइस आपको इंस्टाग्राम पे कोई भी मैसेज करता है तो यहाँ से आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। तो आशा करता हूँ गाइस मेरा वीडियो आप लोग को बहुत ही पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि गाइस मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूँगा उसका जो है नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को मिल सके।